तो यार 3 बाइक की आवाज सुनने के बाद लोगों के मन में भी खेला करने का मन करता है। अरे भाई राइडिंग वाला खेला तुम क्या समझ रहे थे? अगर तुम लोगों की फेवरेट बाइक इन तीनों में से कोई भी है तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। और यार प्रॉमिस करो कि इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दोगे। तो यार 3 नंबर पे आती है कावासाकी निंजा ZX 10R, जिसकी एग्जॉस्ट साउंड सुनने के बाद ना भाई लोग तो इसके दीवाने हो जाते हैं। तो खास करके तो लड़कियों को भी खेला करने का मन करता है। टॉप 2 नंबर पे आती है BMW S1000 RR, जिसकी आवाज सुनने के बाद तो भाई इन बारातियों को भी खेला करने का मन करने लगता है। अभी तो इन लोग इस बाइक को ऐसे देख रहे हैं भाई। और फाइनली 1 नंबर पे आती है कावासाकी G900 भाई। इसकी आवाज सुनने के बाद तो भाई सभी लोगों को खेला करने का मन करता है। उनके रिएक्शन ना कुछ ऐसे होते हैं। भाई तबे हरा यमराज किस बाइक को बोलते हैं मुझे अपनी आंसर कमेंट में जरूर बताना है। जिसके भी कमेंट पे 0 लाइक होगा उसको मिलेगा 50 रुपीज का रिडीम कोड, वो भी मेरी तरफ से न्यू ईयर गिफ्ट यार।